हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों मैं हूं किशन शर्मा और आप देख रहे हैं टेक्निकल किशन। दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, अगर आप एक यूट्यूबर हो, कॉमेडी फनी जो भी आप बनाना चाहते हैं, जो कि वीडियो आप कोई भी वीडियो अगर आप शूट करते हैं जो कि आपको फनी कॉमेडी जो भी वीडियो अगर आप शूट करते हो, एक झापड़ की आवाज जो भी रहता है, आप जब एडिटिंग करते हैं तो गाइस आपको जो साउंड होता है, बैकग्राउंड म्यूजिक जो भी इफेक्ट आप यूज करते हैं तो आपको नहीं मिलता है गाइस, यूज करना चाहते हैं जो कि आपको नहीं मिलता है, तो उस सारी साउंड को हम अपने वीडियो में कैसे इस्तेमाल करें और उस सारे जो साउंड है उस सारे साउंड को हम डाउनलोड कैसे करेंगे और अपने वीडियो में इस्तेमाल करेंगे। वो सारी जो साउंड है दोस्तों, तो आप कैसे डाउनलोड करना चाहेंगे और कैसे डाउनलोड होता है और कैसे अपने वीडियो हम लगाएंगे। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गैस मैं आप लोग को एक एप्लीकेशन बताने वाला हूँ जिसका नाम है काइनमास्टर। जी गाइस आपने सही सुना। तो गाइस ये काइनमास्टर जो है गाइस, यहाँ पर आपको मिल जाएगा काइनमास्टर। गाइस यहाँ पर काइनमास्टर में आप जैसी वीडियो कोई भी वीडियो अगर आप सेव करेंगे तो गाइस बहुत सारे जो साउंड म्यूजिक होता है, तो गाइस आपको एक एक करके जो है ओपन करते जाना है। जो आपको साउंड म्यूजिक फनी लगे, चाहे जो कैटेगरी की आप वीडियो बनाते हो उसी कैटेगरी का आपको जो है साउंड म्यूजिक मिल जाएगा। तो गाइस इसमें कोई झमेला नहीं है गाइस, यहाँ पर आपको मिल जाता है, जो कि मैं भी यूज करता हूँ, हालांकि बहुत लोग यूज करता है। और गाइस दूसरा ऑप्शन क्या है, आपको जो है पावर डायरेक्टर। जी गाइस आपने सही सुना, पावर डायरेक्टर में जो गाइस पावर डायरेक्टर भी एक बहुत अच्छा एप्लीकेशन है जो कि इससे अच्छा एडिटिंग होता है। और यहाँ पर जो है आपको साउंड देखिए गाइस, ये हो गया पावर डायरेक्टर। मैं आप लोग को दिखाता हूँ, ओपन नहीं होता है ये गाइस, देखिए यहाँ पर पावर डायरेक्टर। तो गाइस यहाँ पर जो है पावर डायरेक्टर में भी आपको जो है अच्छा साउंड मिल जाएगा, फनी जो भी आप चाहेंगे, फनी कॉमेडी बैकग्राउंड म्यूजिक बैकग्राउंड जो भी आप इस पर चाहेंगे गाइस। तो यहाँ पर जैसे ही आप डाटा ऑन करेंगे, डाटा ऑन करने के बाद गाइस आप पर डाउनलोड होने का ऑप्शन आता है और वहाँ पर जो है साउंड म्यूजिक जो है खुल जाता है। तो गाइस वहाँ पर जो है आप डाउनलोड करके अपने वीडियो में सेव कर सकते हैं। तो गाइस एक एक साउंड जो है दोस्तों आप अपने वीडियो में जो है वहाँ पर जो है सेव कर सकते हैं। गाइस मैं आप लोग को दो ऑप्शन बता दिया हूँ, जो कि पहला फर्स्ट काइनमास्टर और सेकंड जो है पावर डायरेक्टर। तो गाइस यहाँ पर जो है आपको इन दो एप्लीकेशन द्वारा जो है आप साउंड फनी म्यूजिक गाइस, आप अगर आप गूगल पर जो जाते हैं और वहाँ पर सर्च करते हैं फनी कॉमेडी साउंड जो भी अगर आप सर्च करते हैं वहाँ पर जो है मिल जाता है। बस उसमें जो है कॉपीराइट का ऑप्शन आ जाता है, तो गाइस वो जो कॉपीराइट क्लेम का ऑप्शन आया जो कि आप अपने वीडियो में सेव नहीं कर पाएंगे, जिससे कि प्रॉब्लम होता है चैनल में। तो गाइस बस आज के लिए इतना ही। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर हमारे लेटेस्ट वीडियो की जानकारी सबसे पहले देखिए। तो थैंक यू सो मच गाइस, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।